हाँ जी लाला जी। हाँ जी, आ जाओ जी। जी ट्रैक्टर भी का हुआ है क्या जी थारा यो? हाँ जी, है, बताओ। कीमत बता दो इसकी, क्या मांग रहे हैं जी? इसकी कीमत है जी 4 लाख रुपए। जी 4 लाख तो कुछ ज्यादा ही है, और कुछ भी दे रहे तुम इसके ला रहे? यो ही है भाई, देख ले तेरा के सारा कुछ। जी 4 लाख में वो स्कूलर से भी भरने लग जाएगा क्या? हाँ मोस्टली नहीं जितना भी बटका मुझे भी देखो ट्रैक्टर भाग अंदर। ओ सब मुस्कुल न कह दे, छोटा भाई है मेरा। जी तुमने तो कहा था यही है जो भी है थारा के सारा कुछ इस पर तो मोस्कुलर सा दिख गया, सा मोस्कुलर नहीं बताऊंगा मैं। ओ चल बे चल, समझना चाहिए करता पहले। पता मैं नहीं देना भाई, ट्रैक्टर ट्रूक्टर ही हो।